कार्बन फाइबर स्टील से ज्यादा स्ट्रॉन्ग और एल्यूमिनियम से ज्यादा हल्का होता है, लेकिन इसके साथ एक प्रॉब्लम है जिसके बारे में कोई बात नहीं करता। सालों से कार्बन फाइबर सुपर कार्स बनाने के लिए सबसे बेस्ट मटेरियल है, जो स्टील से 6 टाइम स्ट्रॉन्गर, जिसका वजन ना के बराबर है। इसे कार्बन के स्ट्रेन से डिजाइन किया जाता है, फिर इन्हें एक साथ बुनकर कपड़े की शीट बनाई जाती है। फिर इन शीट्स को हाई स्ट्रेंथ रेजिन के साथ मिलाकर बहुत ज्यादा टेम्परेचर पर हीट किया जाता है, जिससे ये अर्थ पर मौजूद सबसे स्ट्रॉन्ग मटेरियल में से एक बन जाता है। मेटल की तरह इस पर कोई जंग नहीं लगता और इसे लगभग किसी भी शेप में मोल्ड किया जा सकता है। इसीलिए क्यूनिज़ेग और बुगाटी जैसे सबसे फास्ट सुपर कार्स बनाने के लिए इसे ही यूज करते हैं। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है, कार्बन फाइबर को रिसाइकल करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। स्टील या एल्यूमिनियम को मेल्ट कर दोबारा यूज किया जा सकता है। कार्बन फाइबर को ऐसे रेजिन के साथ मिलाया जाता है जो फाइबर को हमेशा उसी जगह पर बनाए रखता है, जिसका मतलब कार्बन फाइबर का कोई भी ब्रोकन पार्ट हमेशा कबाड़ बन